नमस्कार साथियों, मैं शशि भूषण उन्ना हिमाचल प्रदेश अखरोट गांव से एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। आज एक और बेहतरीन रिजल्ट के साथ जो अंकल जी को एक फ़ायदा मिला है। बहुत ही इनकी बीमारी थी जो काफ़ी समय से परेशान थे। हमारे डिस्ट्रीब्यूटर आशीष कुमार जो उन्ना हरोली उन्ना पनोका से रहने वाले हैं, उनके माध्यम से ये दवाई दिलवाई गई थी। तो इनके क्या प्रॉब्लम थी, क्या समस्या थी, उनके बारे में सर से स्वयं पूछ लेते हैं। सर जो हैं धंधड़ी गांव के रहने वाले हैं, जो उन्ना जनपद के अंदर ही पड़ता है आम के पास। तो सर से पूछते हैं एक बार। तो नमस्कार सर जी। तो सर आपको क्या समस्या थी, क्या प्रॉब्लम थी जिसके बारे में आपने दवाई ली? अच्छा, ओके। या सांस की गैस्ट्रिक प्रॉब्लम और मतलब डाइजेशन की दिक्कत थी आपको। तो ये कितने समय से थी आपको? 7-8 साल से आप परेशान थे। उसके दौरान आपने और जगह भी दवाई लिया होगा? फर्क नहीं पड़ा, आपने अंग्रेजी दवाई वगैरह लिया होगा। तो आपने सर ये कब से शुरू किया है दवाई? 2 महीने है ना, 2 महीने हो गए हैं आपको। आपकी समस्या थी बीपी की, गैस्ट्रिक की और अस्थमा की, है ना, सांस की। ओके, तो आप मतलब काफ़ी जगह हॉस्पिटल में इलाज कराने के बाद आपको फ़ायदा नहीं हुआ। तो साथियों आप सुन सकते हो अंकल जी को जो समस्याएं थी। तो इन्होंने जो हमारे प्रोडक्ट यूज़ किए हैं लीवोडॉग, क्योंकि इनको थोड़ा बीपी का भी प्रॉब्लम था तो इनको कार्डियोडॉग दिया था, और ये पंचतुलसी। इन्हीं प्रोडक्टों से इनको ये फ़ायदा है कि आज ये सेटिस्फाई है। तो आपको कितना लगता है, कितने % तक आप ठीक मानते हो अपने आप को? ठीक है, 5-10%। चलो ठीक है। तो मैक्सिमम आपको फ़ायदा हो चुका है इस चीज़ से। तो आपका संदेश बिल्कुल आपको देना चाहिए। यदि आपको अच्छा लगा तो दूसरे लोगों को इसको इस्तेमाल करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? करना चाहिए जी, बिल्कुल। तो एक बार फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि सर जी ने जो बात बताई है, जिनको कोई समस्या है तो आप एक बार आयुर्वेद के ऊपर बिलीव कीजिए, इन प्रोडक्टों को यूज़ कीजिए। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट है। बाकी आप स्क्रीन पे अंकल जी का, अपने आशीष कुमार जो हमारे डिस्ट्रीब्यूटर हैं, उनका नंबर फ्लैश हो रहा है, आप उससे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कोई भी जानकारी लेनी हो आपको, ये प्रोडक्ट ऑनलाइन कहीं पे भी आपको डिलीवर हो सकते हैं। ओके, नमस्कार। और साथ में लास्ट में मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कंपनी के CMD संजीव सर का, जिन्होंने इतने बेहतरीन प्रोडक्ट बनाए ताकि आज के समय में जो लोग अनेकों प्रकार की बीमारियों से ग्रस्त हैं वो इसका सही से लाभ उठा पा रहे हैं और अपनी बीमारियों को दूर कर पा रहे हैं। ओके, नमस्कार, थैंक यू।